अच्छा इसको काटना है, ये ले काट दिया। अबे टकले इसको काट के दिखा, ये ले काट दिया। साले टकले के बच्चे तुझमें सच में दम है ना तो इसको काट के दिखा। साले तू क्या काटेगा, मुझे दे मैं काटता हूँ। ये ले। अरे अरे तो हड्डी कट नहीं रही है। साले टकले मुझे हमेशा ही खराब चाकू क्यों देता है। साले मोटे में तुझे अच्छा चाकू दिया था लेकिन तुझे काटना नहीं आता है। चल ये ले नया चाकू, अब इससे काट के दिखा। ये ले। साले मोटे तेरी बस की बात नहीं है, चल वापस दे चाकू। अब तू चुपचाप से देखता जा मैं इस हड्डी को एक ही बार में कैसा काटता हूँ। चलो सभी लोग पीछे हट जाओ और ये लो काट दिया। साले टकले इस बॉटल को काट के दिखा। बस इतनी सी छोटी बात, इसे तो ये लड़की काट देगी। चल लड़की इस बॉटल को काट के दिखा। ये ले चाकू, ये ले काट दिया। अब इस पनीर को काट के दिखा। अंतर मंतर जंतर जादू कर अंतर, और ये लो काट दिया। अब लड़की तेरा बहुत नाटक हुआ, अब इस कपड़े को काट के दिखा और ये लो काट दिया। अब सभी लोग कर दो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब।